जाएगा क्या? हो जाएगा। वो जगदम्बा ग्राम मंदिर के लिए जाऊंगा हम नहीं जाएगा गाड़ी कोई आगे जाके नहीं हो भाई साहब एक नहीं आएगा हमको एक तीन आज आदमी हमको लाइट और दी और उनके नहीं कर रहे ये क्या बकवादी है। अरे इसमें तो उल्टा हो जाएगा ये जो उल्टा काम कर रहे हो फिर तो तुम फिर अभी तो सब कहते हो जाएगा फिर बाद में बोलने पड़ेगा हमको विरोध करो ना विरोध करो सबके लिए बराबर नियम करो उन पे जाओ ना सब तोड़ दिया। आज दिघाड़ बाजार में अतिक्रमण हटाए जा रहे हैं और यहाँ पे बुलडोजर चलाए जा रहे हैं। ये देख सकते हैं आप बाजार का हाल। अरे गुलाम वो खाना खाने चले गए आगे पूरा आगे लगे देख ले अपने घर ले जाता और मजा क्या